हरी घास वाला पार्क, सुबह की हल्की धूप, एक बूढ़ा छोटा कुत्ता लाल रिबन गले में और एक सफेद बिल्ली नीली आंखों वाली, दोनों साथ खेलते हैं, हंसते हैं जैसे दुनिया की सबसे प्यारी जोड़ी हो। लेकिन वक्त बदलता है। बिल्ली बीमार पड़ जाती है। कुत्ता उसके पास बैठा रहता है, धीरे से उसका चेहरा चाटता है, जैसे कह रहा हो, तू ठीक हो जाएगी ना। रात होती है। बिल्ली धीरे धीरे आंखें बंद कर लेती है। कुत्ता उसका सिर अपनी गोद में रखकर बैठा रहता है, बिना बोले, बस आंसू बहाते हुए। सुबह की पहली किरण आती है। वही कुत्ता अब रोज उसी जगह फूल रख जाता है जहां उसकी बिल्ली दोस्त की छोटी सी तस्वीर रखी है। धीरे से आवाज आती है,